अस्सलाम वालेकुम। हम आपको आज 2020 एक्सपो लगी है हैदराबाद में, तो हम आपको आज यहाँ पे जो बर्ड्स आए हैं वो इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं। आइए मेरे साथ, आइए। ये देखें, ये सबसे पहले तो ये हैं ये देसी ब्लैक चिक, और उमर भाई ये भी आई है, देखें ये नायाब नस्ल है, पॉलिश ब्लैक। पॉलिश, ये देखें पॉलिश ब्लैक का बिल्कुल पूरा पेयर है ये आपकी। और अब ये देखें वाइट लाइट्स का है ये, जिस तरह हमारे यहाँ होते हैं। और आपको एक और चीज़ दिखाएं, ये देखें माशाल्लाह। उमर भाई बताएंगे ये कौन से हो आपके? असील है, असील मुर्गा। असील मुर्गा। और ये उमर भाई इधर आए, ये देखें, और ये नस्ल भी मियाँ वाली है। सही है, इसके बारे में बताएंगे कौन सी नस्ल है ये? सेठ को ज़रा बुला दें, ज़रा उनसे पूछ लें हम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर, ये इसके बारे में बताएंगे कौन सी नस्ल है? सर ये जर्मन लॉन्ग टेल है और ये मोटर डोज कॉम है। ये जर्मन लॉन्ग टेल है, लॉन्ग टेल है और ये मोटर मोटर डोज कॉम डॉस को। ये कहाँ से लाए आप? कराची? जी हाँ, कराची से। गुलबर्ग? नहीं, मेमन गुड से है सर हमारा अपना फार्म है, ब्रीडिंग फार्म है मेमन का। तो ये मिल सकते हैं, अवेलेबल है? कोई अगर लेना चाहे तो खरीदे? हाँ, बच्चे मिल जाएंगे इनके, बड़े बच्चे हम मिल नहीं करते। कितने टाइम में ये फुल एज पे आ जाते हैं? कितना 6 टाइम? महीने में। 6 महीने में। सर। इसका नाम क्या है? ये सिल्की है। सिल्की। और ये यहीं की ब्रीड है, पाकिस्तान नहीं, की? ये बेल्जियम से आई बेचारी। कितने बेल्जियम की का ब्रीड बच्चा है। इसका सर 1500 1500 ये डक, ये देखिए माशाल्लाह कलरफुल डक। हाँ पे बतख और भी काट ले लो। ये देखिए माशाल्लाह कितने खूबसूरत डक्स हैं, ये देखें। ये देखें, ये देखें, ये माशाल्लाह ये हैं। अब आपको मज़ीद दिखाते हैं इंशाल्लाह, जो वीडियोस आए आपको। जल्दी जल्दी खींच वरना मार देगी। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। ये ग्रीन वाला अमेज़न है। ये अमेज़न है। और ये वाला? ये काकाटू है। ये काकाटू है। और ये भी काकाटू है। ये भी काकाटू है। ये मकाओ है, ग्रीन विंग, और वो मकाओ है ब्लू एंड गोल्ड। ये कौन सा है? ग्रीन विंग ग्रीन विंग जी, मकाओ। और वो ब्लू एंड गोल्ड। ब्लू एंड गोल्ड मकाओ जी। ये देखिए, ये मैना है। ये मैना है। ये भी अमेज़न है ये अमेज़न है जी। और ये ग्रे पैरेट, मेरी अमेज़न। ये ग्रे पैरेट है। और ये लोरी है। ये ग्रे पैरेट है, ये लोरी। ये देख, ग्रे पैरेट, ये लोरी। भजन ये देखें, आपको एक और चीज़ दिखाते हैं, ऑस्ट्रिक। Ada gol sih, ya total.